देखो चिड़िया को ज़्यादा नहलाना नहीं चाहिए। देखो कितनी कैसे थर थर आ रही है। देखो ये भी देखो, उसको देखो, तीनों ही कैसे एकदम थर थर आ रहे हैं। देखो इसलिए ज़्यादा नहीं नहलाना चाहिए। मतलब हफ्ते में एक बार नहलाओ और धूप में छोड़ दो। धूप में छोड़ दिया फिर भी देखो ना कितना झाड़ा कांप रहा है। देखो वो भी कांप रहा है बेचारा। तो एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं। आजा देखो, ठंड लग रहा है। हाँ अभी ठीक हो जाओगे, धूप में हो ना, ठीक हो जाओगे। धूप लगेगी ना ठीक हो जाओगे। इलू, इलू कौवा है।